सो हेलो गाइस, कैसे हो आप सब। दिस इज़ एनफ जैद, यू आर नाउ वाचिंग प्रो ब्लू 15। आई होप सभी अच्छे हो गए गाइस। आज देख रहे हो थोड़ा वेदर सही है, आज निकले हैं व्लॉग के लिए बहुत टाइम बाद। गाइस वीडियो नहीं आ रही है, आई एम सॉरी यार, थोड़ा बिजी चल रहे हैं क्योंकि मंडे टू सैटरडे यार गाइस ऑफिस होता है अपना। तो ये चेक करो गाइस, आज तुम्हारे भाई ने ये लिखवा लिया है यूट्यूब चैनल फाइनली। और आज हम निकले हैं थोड़ी सी हाइपर राइडिंग करने। आज फुल भगाएंगे, फुल एमटी को। एक तो भगाते हुए गाइस थोड़ा सा कम बोलूँगा क्योंकि फोकस सामने होना चाहिए। बाकी राइडिंग के मज़े लो। ये देखो भाई, सब मज़ा ही आ रहा है जितने दिन बाद चलाने के लिए मिली है यार एमटी। भाई ये जो बैक फायर फट रहे हैं ना, लगी मज़ा आता है यार। वैसे एक तो इंजन में लाइट जल गई है, व्हीली मार मार के पट पट गिरती है। क्योंकि व्हीली उठाता हूँ और एकदम से रखता हूँ इंजन पे। इसके अंदर एक सेंसर है, अगर आपकी गाड़ी गिर जाती है तो ऑटोमेटिक बंद हो जाती है एमटी, और ये लाइट जल जाती है इंजन की कि आपकी एक साइड को गिरी थी। पर मेरी गिरी नहीं है, पर मैंने व्हीली को रखी है नीचे कस के, क्योंकि गाइस अभी तो मैं सीख ही रहा हूँ व्हीली। बहुत जल्द व्हीली सीखूँगा तो लंबी लंबी भी मारेंगे। भाई साउंड मज़ेदार है। अभी मैं भगाऊंगा, आगे ओपन रोड आएगा, यहाँ पे भगा नहीं सकते थोड़ा सा। साउंड बताओ कैसे लग रहे हैं गाइस। इस टाइम पे मज़ा आ रहा है, गूंज रही है आवाज़। भाई जब साउंड फट रहा है ना, ऐसा लग रहा है बिल्कुल ही यार सुपर बाइक की फीलिंग आ रही है। यहाँ पे यार ट्रैफिक वाले खड़े होंगे। अब देखो रोड कितना गंदा है यार, चिकना रोड नहीं है यार। और धूल मट्टी तो पूछो मत कितनी उड़ रही है। यहाँ फील नहीं आता भगाने पे। गाजियाबाद एंट्री कर गए। आज हम जा रहे हैं फुल्ली थ्रोटल करने, लेकिन मुझे जगह ही नहीं मिल रही यार भगाने के लिए। यहाँ एक पे तो छोटे छोटे कट खुले हुए हैं यार, कौन कहाँ से आ जाए कुछ भरोसा नहीं। भाई यार कितनी धूल उड़ रही है।
देख रहे हो गाइस, यहाँ पे भगाना रिस्क है यार ये वाले रोड पे। एक तो इधर कट खुले हुए हैं, ऊपर से रॉन्ग साइड भी खड़े हुए हैं, रॉन्ग साइड भी आ रहे हैं। गाइस हाइपर राइडिंग चेक करो और तुम्हारे भाई की कटिंग। भाई ये लड़का है कि लड़की है? ये कंफर्म कर दो कि लड़का है कि लड़की है भाई।